मुझे मारा खाया खूब दौड़ाया, चीर के मुझको घर में सजाया। मेरे लिए क्यों कुछ ना सोचा, क्यों इतना कमजोर बनाया। मेरे जीवन का जिम्मा इंसान के हाथ में दे दिया। मेरा चंद समय इस दुनिया में खाक है तुमने कर दिया। मुझे जानवर बना के क्यों श्राप ये ऐसा दे दिया। भगवान कभी तो